Hello everyone, welcome to Family Dental Clinic, Guwahati. I'm Dr. Ashish Sharma, your kid's dentist. So today's video is about your child teeth. You might have seen ki bachcho mein jo cavities hai, wo bahut jaldi spread karta hai, bahut rapidly spread karta hai. Shuru mein wo jo cavities hote hain, jo teeth hota hai, wo white color ke spotty lesions dikhai dete hain. Fir dheere dheere brown, fir black and it looks very ugly. In these pictures, you might see the kind of decay that we see on the child teeth. So today I'm going to tell you the steps that you can do to prevent the spread of these cavities or these cavities to come to your child teeth. Five steps to prevent the spread of dental caries in your child. So the first and the foremost step, jo maximum parents log ek bahut badi galti karte hain, wo ye hai ki wo apne bachchon ka teeth ko brush nahi karte hain. वो ये सोचते हैं कि जब सारे दांत आ जाएंगे या जब पांच छह दांत आएंगे तो हम ब्रश करना स्टार्ट करेंगे. बट ये बिल्कुल गलत है. आपको ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए. जब बच्चे का एक भी टीथ इरप नहीं होता है तब आप लोगों को उनके गम्स को क्लीन करना चाहिए बाय यूजिंग अ गॉस पीस. आपने कभी गॉस पीस देखा होगा, उसको आप वेट करके गम पैड जो होते हैं, जिसे गम पैड कहा जाता है, जहाँ पे टीथ नहीं होता उससे आप हमेशा वाइप करिए आफ्टर फीडिंग द चाइल्ड. सेकेंड थिंग, ये हमेशा ध्यान में रखिए कि जब बच्चे का फर्स्ट टीथ इरप्ट हो जाता है, एज सून एज द फर्स्ट टीथ इरप्ट इन द ओरल कैविटी, यू हैव टू यूज अ ब्रश. यू कैन यूज अ फिंगर ब्रश टू डू दैट. देर आर स्मॉल ब्रशेस विच कम्स ऑन इन द मार्केट, यू कैन यूज दैट एंड with the use of fluoridated toothpaste. Fluoridated toothpaste से याद आया, आप ध्यान रखिएगा, वीडियो के एंड में मैं आपको ज़रूर बताऊँगा कुछ ब्रांड्स ऑफ फ्लोरिडेटेड टूथपेस्ट जो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा. आप बहुत सारे बच्चों में ये कॉमनली देखा जाता है एंड आई एम 100% श्योर दैट आप लोग भी मेरे साथ एग्री करोगे इस चीज़ के लिए कि बच्चे मुँह में खाना को रखते हैं. दे कीप द फूड इनसाइड द माउथ. दे डोंट गल्प इट, दे डोंट सॉलो इट. They just keep it in their mouth. That is a very bad habit. That is one of the reason why cavities occur. Because the food particles, these are in touch with the mouth in the teeth for a very, very long time. So that is also not a good thing to do. So you should avoid that. Now you will ask me that how do we help our child not to feed in the night? The third point can be like, you know, if I tell you don't feed them at night, so I will tell you that you should always go according to the pediatrician for the feeding part, but night feeding should be avoided once the child has taken is sleeping. While after the child sleeps, we should avoid night feeding. But it is easy said than done. Itna aasan nahi hota us cheez ko follow karna. To uska solution ye hai ki agar aapne apne bacche ko milk diya hai raat ke samay jab wo so raha hai, तो उसके बाद आप उसे पानी पिलाइए. बेसिकली द आइडिया इज दैट द मिल्क शुड नॉट स्टे इन द माउथ फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, क्योंकि मिल्क के वजह से ये कैविटीज प्रोड्यूस होती है. सो फर्स्ट पॉइंट आई विल जस्ट समराइज वंस अगेन, ब्रशिंग द टीथ एंड द क्लीनिंग ऑफ द गम. सेकेंड पॉइंट इज दैट यू शुड ऑलवेज मेक श्योर दैट यू गिव वाटर टू द चाइल्ड आफ्टर हैविंग मिल्क. एंड द थर्ड पॉइंट इज दैट द चाइल्ड शुड नॉट कीप द फूड इन द माउथ आफ्टर for a very long time. Coming to the fourth point, which is again a very significant point when it comes to child dental caries, is that you should make sure that all the primary teeth are cavity free. जो milk के tooth होते हैं, जो दूध का दांत जिसे कहा जाता है, बहुत सारे parents आते हैं और बोलते हैं ये दांत तो झड़ जाएंगे, but अगर उनमें cavities होता है, उनमें caries होता है, उनमें अगर infection होता है, तो दे कैन ऑफकोर्स बी वेरी हार्मफुल फॉर द परमानेंट टीथ. जो परमानेंट टीथ आ रहे हैं उनके लिए भी हार्मफुल हो सकते हैं. तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि जितने भी इनिशियल कैविटीज़ है, छोटे मोटे कैविटीज़ भी अगर बच्चों के दांतों में होता है, तो उसका आप फिलिंग कराइए. एंड ऑफकोर्स फॉर दैट यू कैन ऑलवेज विजिट अ पीडियाट्रिक डेंटिस्ट, अ किड्स स्पेशलिस्ट डेंटिस्ट. वी आर हैविंग द पीडियाट्रिक डेंटिस्ट माई सेल्फ एट फैमिली डेंटल क्लिनिक. Now coming to the fifth point is that you should make sure the child brush the teeth and you should supervise the child to brush the teeth at least till the age of 6 years, because you can make sure that the child brushes in a proper way. जब आप अपने बच्चों को खुद से ब्रश कराते हो टिल द एज ऑफ 6 ईयर्स, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखते हो कि उनके सारे सरफेसेस, टूथ के जितने भी सरफेस हैं, वो सारे प्रॉपरली ब्रश्ड हो.
सो दैट कैन बी ओनली डन बाय यू योरसेल्फ. सो हाँ, आप उन्हें सिखा सकते हो बाय द एज ऑफ 5-6 ईयर्स. उसके बाद आप उनको बोलिए कि आप खुद से ब्रश करिए. सो आई विल समराइज ऑल द 5 पॉइंट्स नाउ. द फर्स्ट पॉइंट दैट आई वॉज टेलिंग यू वॉज दैट यू शुड कीप द गम्स क्लीन एंड स्टार्ट ब्रशिंग एज सून एज द फर्स्ट टीथ इरप्ट्स. द सेकेंड पॉइंट इज दैट द चाइल्ड शुड नॉट कीप द फूड फॉर अ वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम इन देयर माउथ. बच्चों के मुंह के अंदर बहुत देर तक खाना नहीं रहना चाहिए. द थर्ड पॉइंट इज दैट यू शुड मेक श्योर दैट द चाइल्ड इज हैविंग सम वाटर आफ्टर यू गिव मिल्क टू द चाइल्ड. द फोर्थ पॉइंट इज दैट ऑल द प्राइमरी टीथ शुड बी कैविटी फ्री. एंड द फिफ्थ पॉइंट इज एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज दैट द ब्रशिंग शुड बी डन अंडर योर सुपरविजन टिल द एज ऑफ 6 ईयर्स. आपको खुद को उनको ब्रश कराना 6 साल की एज तक. उसके बाद आप उनको बोल सकते हैं कि वो खुद ब्रश कर सकते हैं. अब कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट विच आई वॉज सपोज टू टेल यू के फ्लोरिडेटेड टूथपेस्ट विच आर अवेलेबल इन द मार्केट. इट कम्स इन द नेम ऑफ कीडोडेंट, चीरियो, कैंडी कॉप. दीज आर द फ्यू ऑफ द फेमस ब्रांड्स विच आर अवेलेबल इन द मार्केट. सो मेक श्योर दैट यू यूज दिस ब्रांड्स एंड मेक श्योर दैट यू विजिट एपिडेटिक किड्स डेंटल स्पेशलिस्ट फॉर योर चाइल्ड. थैंक यू सो मच.